तो हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है गैराज में HF डिलक्स बाइक। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, जैसे ही अपनी बाइक का जो सेल्फ वाला बटन होता है उसको दबा रहे हैं तो जो ये आप सेल्फ देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसके अंदर से बहुत ही भयानक आवाज़ आ रही है। घड़ करके इस टाइप करके दोस्तों आवाज़ आ रही है। बाइक स्टार्ट करते हैं दोस्तों उस टाइम भी इसके अंदर से आवाज़ आ रही है, और जैसे अपनी बाइक का इग्निशन ऑफ करते हैं यानी कि बाइक को बंद करते हैं उस टाइम भी दोस्तों इसके अंदर से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों सबसे पहले अपनी बाइक का हम इग्निशन ऑन कर लेते हैं और इसके बाद में जो इसके सेल्फ के साउंड है वो आपको सुनाते हैं। ये इस तरह से दोस्तों आपने सुना होगा, जैसे ही अपनी बाइक का हमने सेल्फ यूज किया और इसके अंदर से बहुत ही भयानक आवाज़ आ रही है। और जैसे ही अपनी बाइक का हम जैसे ही अपनी बाइक को हम बंद करते हैं तो अब भी इसका सेल्फ जो है वो आवाज़ कर रहा है। मैं आपको सुना दूं ये इस तरह से। और दोस्तों जैसे अपनी बाइक को स्टार्ट करते हैं तब भी आवाज़ कर रहा, ये इस तरह से। और जैसे बंद करते हैं तब भी आवाज़ कर रहा, ये इस तरह से। तो दोस्तों ये क्या प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से अपनी बाइक के सेल्फ की प्रॉब्लम जो है वो दूर करा सकते हैं, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा बड़ी नहीं करते हुए आपको करना क्या है, जो आप ये सेल्फ देख पा रहे होंगे इसके पीछे का जो ये कवर लगा होता है सेल्फ का, इसको आपको ओपन कर लेना है। तो सबसे पहले जो अपना ये पावर स्टार्ट लिखा होता है यहाँ पे, ये वाला जो कवर होता है अपनी बाइक की मदद से इसको हमें ओपन कर लेना है। तो पहले इसको हम ओपन कर लेते हैं कुछ इस तरह से। ये दोस्तों अपना ओपन हो गया है। उसके बाद में दोस्तों इसमें 8 नंबर के बोल्ट लगे होते हैं। ये 8 नंबर के दोस्तों 3 बोल्ट लगे होते हैं, हमें सिर्फ 2 बोल्ट खोलने होते हैं, एक ये नीचे वाला और एक ये ऊपर वाला। और बाकी ये जो स्क्रू लगे होते हैं अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये 3 हमें स्क्रू खोलने होंगे। और जो अपना ये सेल्फ का कैप होता है पीछे वाला, ये आर्मेचर वाला, ये बाहर निकल जाएगा। तो पहले हम ये जो अपने 8 नंबर के बोल्ट हैं दोनों एक एक करके इनको ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों आप मेरे चैनल अकबर बाइक डॉक्टर पर पहली बार आएँ तो चैनल को प्लीज़ कर लेना है सब्सक्राइब, और बेल आइकन को आपको ऑल पे सेट कर देना है। न्यू वीडियो दोस्तों जब भी डालूँ सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों जो अपने 8 नंबर के बोल्ट थे ये दोनों के दोनों हमने खोल चुके हैं, और ये ऊपर वाला भी अपना निकल गया है। उसके बाद में दोस्तों ये पेच वाले, ये 3 पेच होते हैं सेल्फ की इस वाली कटोरी के पीछे लगे हुए, इनको भी हमें बाहर निकालना होता है। तो पहले अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से इनको भी हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये तीनों हमें पेच ओपन कर लेने हैं इस तरह से दोस्तों। और इसका जो आर्मेचर है दोस्तों आपको वो सेफली बाहर निकालना है। आर्मेचर को पकड़ के जो इसका कवर है वो आपको सेफली बाहर निकालना है, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी बाइक का ये कवर खोलते हुए अगर आर्मेचर बाहर निकल गया तो उसको बिठाने में दिक्कत हो जाएगी। तो इसको बहुत ही आराम से आपको निकालना है, और अपनी उंगली की मदद से यहाँ पर और इसका अपना जो आर्मेचर होता है उसको दबा लेना है। और इस तरह से जो अपना ये सेल्फ का कवर होता है ये बाहर आ जाएगा। ये आप देख पा रहे होंगे इसमें कितनी सारी दोस्तों डस्ट आ गई है। ये इस डस्ट की वजह से जो अपना सेल्फ था वो आवाज़ कर रहा था, और इसके ऊपर भी दोस्तों ये कितनी डस्ट है। तो पहले दोस्तों हम इसको साफ़ करते हैं और इसको साफ़ करते हैं, और उसके बाद में दोस्तों इसको साफ़ करने के बाद अपने सेल्फ के अंदर लगाएंगे और आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों साफ़ करते समय ये जो रिंग है आपको एक तरफ इसको रख देना है। अगर दोस्तों ये रिंग ख़राब हो गया तो सेल्फ के अंदर दोस्तों पानी जाने के चांसेस हो जाते हैं, और इसकी वजह से जो अपना सेल्फ है वो भी ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों ये इस तरह से हम पहले इसको साफ़ कर लेते हैं। बिल्कुल दोस्तों इस वीडियो में आपको बिल्कुल सही जानकारी मिलेगी। अगर आपकी बाइक का सेल्फ इस तरह से साउंड करता है तो आपको किस तरह से ये ठीक करना है। तो आपको बिल्कुल ये वीडियो देख करके अगर आपकी बाइक का सेल्फ आवाज़ कर रहा है तो आपकी बाइक का जो सेल्फ होगा वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों इसको भी हम साफ़ कर लेते हैं इस तरह से। तो दोस्तों बाइक से रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं, हो सकता है कोई वीडियो देख करके आपकी बाइक की प्रॉब्लम दूर हो जाए। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, और घंटी के निशान को आपको ऑल पे सेट कर देना है। न्यू वीडियो दोस्तों जब भी डालूँगा सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से जो अपनी बाइक का आर्मेचर था ये भी हमने साफ़ कर दिया है, और दोस्तों इसका जो कवर था ये गिलासी ये भी हमने साफ़ कर दिया है। मैग्नेट इसके अंदर इसके जो ये चुम्बक लग रही है इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों अब क्या करना है, इस पर जो ये आर्मेचर होती है इस वाली रोड पे हमें हल्का सा इस पर ग्रीस लगाना है। और इसके अंदर ये जो बूश होता है मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा करीब से, ये जो बूश है इसके बीच में इस पर भी दोस्तों हमें थोड़ा सा ग्रीस लगाना है। वो इसलिए दोस्तों जो ये आर्मेचर होता है इस बूश की वजह से ही आवाज़ करता है। तो इसको ग्रीस को लगा लेते हैं कुछ इस तरह से। और दोस्तों इस बुश के भी अंदर
ये हमने ग्रीस लगा दिया है। ये इस तरह से हमने ग्रीस लगा दिया है। और दोस्तों चैनल पे जो वीडियो देख रहे हैं आप, इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल फ्री है और कमेंट करना भी आपको दोस्तों बिल्कुल फ्री है। उसके बाद में दोस्तों इसका जो ये रिंग है इसको हम इसके अंदर लगा लेते हैं कुछ इस तरह से। और दोस्तों इस तरह से इसको लगाने के बाद अपनी बाइक का जो सेल्फ की आवाज़ थी वो सारी की सारी मस्त हो जाएगी। तो ये जो रिंग था वो हमने लगा लिया है और ग्रीस भी इसके बुश के अंदर भी लगा लिया है और आर्मेचर की इस वाली रोड पे भी हमने लगा दिया जो बुश के अंदर लगेगी। उसके बाद में दोस्तों इसका जो कवर है इसको लगाएंगे इस तरह से। यहाँ पर उंगली से अपना आर्मेचर पकड़ लेना है। अगर आप आर्मेचर नहीं पकड़ेंगे तो जैसे इस कवर को लगाएंगे दोस्तों इसमें चिमक होती है तो ये आर्मेचर अपनी तरफ को खींच लेगी और बाहर निकल जाएगा। इससे आपको फिर बिठाने में दिक्कत होगी। तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है। इस तरह से यहाँ पर उंगली लगा करके अपना जो आर्मेचर है इसको लगा देना है। तो दोस्तों उंगली से आर्मेचर पकड़ने के बाद जो इसका ये कवर है इसको हम लगाते हैं इस तरह से, आसानी से बैठ जाएगा। और उसके बाद में दोस्तों जो इसके हमने 3 स्क्रू खोले थे वो स्क्रू हमें वापसी टाइट कर देने हैं इस तरह से। और दोस्तों अपनी बाइक का जो सेल्फ की प्रॉब्लम आ रही थी साउंड वाली वो दोस्तों सारी की सारी मस्त हो जाएगी, एकदम बढ़िया हो जाएगी। तो दोस्तों कुछ इस तरह से ये हमें पेच पहले टाइट कर लेने हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करना है और कमेंट करके ज़रूर बताना है दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आपके कमेंट में हमारी वीडियो की जान छुपी होती है। आप ही के कमेंट से हम मोटिवेट होते हैं, वीडियो बनाते हैं। तो पहले दोस्तों इन सारे स्क्रू को हम टाइट कर लेते हैं। ये जो अपने स्क्रू थे पेचकस वाले टाइट हो गए। उसके बाद में दोस्तों 2 बोल्ट हमें 8 नंबर के इस तरह से लंबे लंबे होते हैं, इनको लगाना है। इसको नीचे वाला बोल्ट लगाते समय दोस्तों एक ये अर्थिंग होती है, इसको ज़रूर लगा देना है इस तरह से। अगर दोस्तों ये आपकी अर्थिंग रह गई तो दोस्तों आपकी बाइक सेल्फ नहीं लेगी, हॉर्न नहीं बजेगा, कुछ नहीं होगा। तो इसको अर्थिंग को ज़रूर लगाना है। उसके बाद में दोस्तों जो इसका ऊपर वाला बोल्ट है ये सेल्फ का, इसको भी हम लगा देते हैं। 8 नंबर के 2 बोल्ट थे ये भी हमने फुली टाइट कर दिए हैं। अब बारी आती है दोस्तों बिल्कुल आपको लाइव प्रूफ इसके जो सेल्फ के साउंड थे वो सुनाने का। तो दोस्तों सबसे पहले अपनी बाइक को हम कर लेते हैं इग्निशन ऑन और उसके बाद में लगाते हैं बाइक में सेल्फ और देखते हैं इसके अंदर कोई आवाज़ आती है नहीं। तो दोस्तों जैसे हमने अपनी बाइक HF डिलक्स से स्टार्ट करी सेल्फ से तो इसके अंदर कोई भी आवाज़ नहीं आई, यानी कि जो अपनी बाइक की प्रॉब्लम थी वो सारी की सारी सोल्व हो गई है। और जैसे ही अपनी बाइक को हम बंद करते हैं देखते हैं इसके अंदर आवाज़ आती है नहीं। तो इस तरह से दोस्तों जैसे अपनी बाइक को हमने बंद करा तो इसके अंदर कोई भी आवाज़ नहीं आई। और जैसे अपनी बाइक को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जो प्रॉब्लम थी वो सारी की सारी सोल्व हो गई है। तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना है। और दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना है और घंटी के निशान को आपको ऑल पे सेट कर देना है। वो इसलिए दोस्तों न्यू वीडियो जब भी डालूंगा सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। और आपको मेरे द्वारा काम कराना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप वहां से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और आपकी बाइक में अगर दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मैं आपकी पूरी की पूरी जानकारी जो होगी प्रॉब्लम वो सॉल्व करने की कोशिश करूँगा और उसके ऊपर दोस्तों वीडियो बनाऊँगा। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए शुक्रिया।